हेलो फ्रेंड्स, मैं शेफ़ आज आपको चिकन सूप हेल्थ के लिए सबसे बेस्ट सूप सर्दियों के मौसम के लिए आप इजीली घर पे कैसे बना सकते हैं। सबसे पहले लेंगे चिकन दोस्तों, विद बोन चिकन लिया है, ब्रेस्ट यूज़ कर रहा हूँ। इसको मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिया है, मीडियम साइज़ के टुकड़ों में। और मैंने ले लिया है एक सॉस पैन और उसमें मैंने ऐड करा है गर्म पानी। और जितना आपने सूप बनाना है उस हिसाब से पानी ऐड कर दें। और उसके बाद आपने चिकन जो कि मैंने कट करा हुआ था उसको धो लिया था और उसके साथ डालेंगे चिकन और तेज़पत्ता, बड़ी इलायची 2, एक छोटी इलायची, लौंग 2, एक दालचीनी और ब्लैक पेपर, काली मिर्च और एक बटर क्यूब, अदरक का टुकड़ा और एक लहसुन की गुठली और एक प्याज। अब दोस्तों इसको अच्छे से गर्म होने देना है, कम से कम 5 से 7 मिनट। उसके बाद आपने इसमें ऐड करने हैं धनिया के डंठल और प्याज, हरा प्याज। और ये सर्दियों के मौसम के लिए ना सबसे बेस्ट सूप कह सकते हैं। इसमें ऐड कर रहा हूँ नमक और चिकन पाउडर। ये सूप जो है ना बिल्कुल चिकन क्लियर सूप है दोस्तों, बट इसको आप घर पे इजीली बनाएं और इसको बनाने का प्रोसीजर बहुत ही आसान है। इसमें ये सब चीज़ें डालेंगे ना तो ना आपको सर्दी लगेगी दोस्तों, ना तो जुकाम, और जो भी कुछ गले में खराश वगैरह हो ना तो वो भी ठीक हो सकती है। और ये देख सकते हैं, इसको कम से कम बनाते हुए देख सकते हैं अदरक हमारा और लहसुन जो है ना बिल्कुल गल चुका है। तो मैंने कम से कम 11 से 12 मिनट इसको गैस पे रखा है। अब मैं इसको कर लूँगा स्ट्रेनर से स्ट्रेन। और आप चाहो तो इसकी हड्डी जो है ना बोन अलग कर सकते हैं, पर मैं अपने लिए बना रहा हूँ तो मैं इसकी बोन अलग नहीं करूँगा दोस्तों, मैं ऐसे ही यूज़ कर रहा हूँ। और मैंने इसके एक्स्ट्रा मसाले जो है ना वो निकाल लिए हैं ताकि पीने में थोड़ी बढ़िया लगे सूप। अब मैंने इसमें थोड़ी सी सोया सॉस, बिल्कुल नामात्र, और इसके साथ ऐड कर रहा हूँ नींबू के 2 स्लाइसिस में कटे हुए, वो यूज़ कर रहा हूँ। कम से कम 1 टेबलस्पून नींबू। ये आपका इतना बेस्ट सूप बन के रेडी हो चुका है दोस्तों। इसके पीने से आपको ना बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छा महसूस होने वाला है। और ये देख सकते हैं सूप हमारा बन के रेडी हो चुका है दोस्तों। और वीडियो आपको ज़रा सा भी अच्छा लगे दोस्तों प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब। ये देख सकते हैं हमारा चिकन सूप हेल्थ के लिए सबसे बेस्ट सूप बन के रेडी हो चुका है दोस्तों। ये देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट तरीके से हमारा चिकन सूप बन के रेडी है।